सिलेंडर में आग लगने से कई लोगों की जान चली जाती है, क्योंकि बहुत से लोग गैस सिलेंडर में लगे आग को बुझाना जानते ही नहीं है। तो चलिए हम आपको बताते हैं सिलेंडर में लगे आग को बुझाने के लिए क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। देखिए, जब सिलेंडर में आग लग जाए तो आप उसे पानी या मिट्टी डालकर बुझाने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि इससे एयर कॉन्टेक्ट बंद नहीं होता है, इसलिए आग नहीं बुझेगी। वहीं रेगुलेटर में आग लगा हुआ है तो बिना डरे रेगुलेटर को बंद कर दीजिए। अगर हाथ लगाने से डर लग रहा है तो कोई बकेट लेकर सिलेंडर को इस तरह से ढक दे ताकि एयर कॉन्टेक्ट बंद हो जाए, जिससे आग बुझ जाएगी। फिर भी आग नहीं बुझ रही है तो एक कपड़ा लेकर उसे गीला करके सिलेंडर के चारों तरफ इस तरह से लपेट दीजिए, जिससे आग का एयर कांटेक्ट बंद होने से आग बुझ जाएगी। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि लोगों के पास ये जानकारी पहुंचे। देखिए